Now today we will be continuing with the task that we had set out to do in the previous lecture. Let us see what we were doing. We were trying to derive standard formulae for a radial component of velocity when an object is moving along a curved path, its transverse component of velocity, and similarly, if it has any acceleration or deceleration, then the radial component of its acceleration and the transverse component of its acceleration. And we had also understood that these suffixes, radial and transverse, they basically depict a different type of coordinate system, that's all. In normal practice, we have our x and y coordinate system. And for this purpose, in a curvilinear motion, we define the radial direction first by defining an observation point. And if the observation point is fixed, then whatever radial distance is measured for the instantaneous position of the object traveling along a curved path, then that direction becomes the radial direction. So the radial direction is not necessarily always aligned with your traditional x-axis. The radial direction can be a little bit different also, as seen in your figure, which was given in your notes. See, if the initial position of your particle is here and the observation point is here, then as you can see, the radial displacement measured from the observation point is not horizontal. It is aligned at an angular displacement of theta. So in that case, the radial axis will be defined as this, and it will not be this axis. This will not be the radial axis, this will be the radial direction. And as soon as the radial direction is decided or finalized, then the transverse direction, which is either represented by t or in some cases, as I told you earlier, by theta also. So the transverse direction, by definition of the by the English meaning itself of the word transverse, it has to be perpendicular to your predetermined direction of the radial component. So the radial and transverse components are simply a different kind of coordinate system, that's all. And just like we decompose any vector into two components along the x or y directions in general practice, the same thing has to be done in the case of radial and transverse directions. That's all. There is no other difference between this derivation and any other derivation involving resolution into components. So basically what we are doing is we are resolving our velocity and acceleration into two components, the radial component and transverse component. The only difference in this resolution is that the radial and transverse component are not necessarily always aligned along the traditional x and y axis. They may be aligned differently. But in the previous derivation, to ease your problem solving to ease the load on your remembering, what I did was I changed this diagram, and instead of taking the original position at an angle of theta, I aligned it with the x-axis itself. So I put your diagram in a different perspective, that's all. I took the observation point here and I started the initial position at this point. So what was the difference between this figure and the figure that I took? Instead of taking the initial position at some angular distance theta, I took it along the traditional x-axis. And by doing so, what we did was the traditional x-axis was basically renamed as the radial axis.
And obviously, if this becomes the radial axis, then the traditional y-axis automatically becomes the transverse axis. So by using a simple trick like this, your derivation and your diagram become comparatively simpler. Now this is the final position, and this was r plus del r and all, and we did the derivation of velocities. And the conclusion of yesterday's class was the radial component of velocity is simply given by dr by dt or r dot. The transverse component of velocity is given by r d theta by dt or r theta dot or r omega. So these are all acceptable forms of your transverse velocity. You can remember the transverse velocity in any of these forms, whichever you find comfortable. Okay, so this was what we did in the previous class. Now today what we are going to do is we are going to develop Euler technique, these two things, the radial component of acceleration and the transverse component of acceleration. So let us start with a simple figure. The figure given in your notes is again very much similar to that they had given for velocity. Now in the acceleration diagram, once again, P point, which is not exactly on the x-axis, has been taken as the initial point, and Q point has been taken as the final point. And thereby, if r is the initial displacement vector, then after a small displacement of delta theta, the new displacement vector is r plus del r. But now, since we are talking about acceleration, we will not be dealing with r. We will be directly dealing with velocity. So let us see how we can simplify this diagram a little bit and then do the same derivation that is given here in your notes with a simple diagram. So I will draw a new diagram for you in order to derive the components of acceleration. Let us once again take a curved path. And let us say that there is an observation point O. For our convenience, what we are going to do is we are going to start the initial position of your particle traveling along the curved path at a horizontal alignment from O. So this is your starting point, initial point. And after the particle has traveled some distance, let us say this is the final location. And the total distance covered along the curve is considered as a very small distance. The time elapsed is considered as very small, and thereby we can declare that the angular displacement between the initial position and the final position is very, very small, and we will name it as del theta. And now, since we are targeting the acceleration, now in this case, we will have to be worried about the change in velocity. In the previous case, since we were targeting velocity, we were worried about the change in displacement, because velocity is change in displacement per unit time and acceleration is change in velocity per unit time. Now, before we introduce the vectors of velocity here, let us put down the axis itself. So what we are doing is we are taking the axis like this. So this is the radial axis and this is the transverse axis.
and they are perpendicular to each other. O becomes the origin. So at if you are standing at O, then the value of R and T both are zero. And away from O, you will have some value for R and some value for T. So what we will be doing is, let us draw the components at the initial position and the final position. Okay. See, at the initial position, the radial component of velocity will be aligned along the radial direction. And since the radial direction at the initial point is perfectly horizontal, so I can say that this is my initial component of velocity, Vr. And now, obviously, as there is a tangential component of velocity involved, and if the direction of radial component of velocity is known to you, then you can automatically put the direction of tangential velocity perpendicular to your existing Vr. So this is the tangential component of velocity at the initial location. Now your particle or body has moved to a new location, and the time taken to move to this new location is del t. Only a small time was taken to come to the new location from the old location. So the final position, the radial direction now has changed. So if somebody asks you to plot the new velocity vector at the new location, then all you have to do is look for the direction of the radial component. Since the radius is now aligned like this, so what you do is you say that the radial velocity is now aligned like this. But what shall I call it now? Delta t time has elapsed. From the initial position, you have come to the final position. So whenever you take a new location or a final location within a very small interval of time, then generally what we do is we say, if the initial velocity was Vr in the radial direction, then I can assume that the new radial velocity will be slightly larger or smaller. So I will introduce a del Vr term. See, this you have to understand. अपन क्या कहते हैं कि पहले वेलोसिटी वी आर थी और वेलोसिटी चेंज हो रही है, तो अब फाइनल पोजीशन पे जाकर के छोटे से इंटरवल के बाद में वो वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? अपन हमेशा बोलते हैं कि भाई ओल्ड वैल्यू एक्स थी तो न्यू वैल्यू एक्स प्लस डेल एक्स हो गई. तो वही काम कर रहे हैं अपन. सिंस द ओल्ड वैल्यू एट द ओरिजिनल और इनिशियल लोकेशन वॉज वी आर एंड आफ्टर डेल्टा टी टाइम इट इज एट द न्यू लोकेशन. So what we say is, let at the new location the radial velocity be Vr plus del Vr. अब इसमें आप लोग ये एक क्वेश्चन जरूर पूछ सकते हैं कि ये जरूरी है क्या कि पार्टिकल की वेलोसिटी बढ़े ही हमेशा? ये कम नहीं हो सकती क्या? क्या पता इस पॉइंट पे आदमी ने अपना इंजन बंद कर लिया हो और वो धीरे धीरे डिसेलरेट करते हुए आगे जा रहा हो. सो इट वुड नॉट मैटर. इन दैट केस your del Vr will automatically come out as a negative quantity. तो वो अपन मैथमेटिक्स के ऊपर छोड़ देते हैं कि del Vr जो भी होनी होगी वो अपने आप निकल के आ जाएगी. लेकिन एक्सप्रेशन को एस्टैब्लिश करने के लिए अपन हमेशा क्या करते हैं, इफ द इनिशियल वेलोसिटी इज Vr, देन द नेक्स्ट और द फाइनल वेलोसिटी आफ्टर डेल्टा टाइम t इज टेकन एज Vr प्लस del Vr. ठीक है, यहां तक की बातें आप लोगों को क्लियर हो गई कि नहीं हो गई? आर यू फॉलोइंग और नॉट? यस सर. ठीक है, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, एट द इनिशियल लोकेशन वी आर वॉज लाइक दिस, सो वी टी वॉज टेकन परपेंडिकुलर टू वी आर. सो वुड आई बी राइट इन सेइंग कि अब अगर वी आर का डायरेक्शन ये हो गया है, ये वाला, तो वी टी का डायरेक्शन ये हो जाएगा perpendicular to this. And again, since this is the transverse velocity at a new location, I will say that let the transverse velocity at this location be Vt plus del Vt.
अब नई लोकेशन पे ट्रांसवर्स वेलोसिटी में भी चेंज होगा थोड़ा सा, अब वापस से वही सेम चीजें हैं, डेल वी टी कैन बी पॉजिटिव और नेगेटिव। तो अगर डिसीलरेशन हो रहा होगा तो डेल वी टी अपने आप नेगेटिव बन के निकल के आ जाएगी, लेकिन लिखते टाइम अपन वी टी प्लस डेल वी टी लिख देंगे, ठीक है। एंड नाउ व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज एट द न्यू लोकेशन आई एम गोइंग टू पुट माई कोऑर्डिनेट एक्सिस। So this is the transverse direction. And this is the radial direction, which was pre-established by us. And now see, if this angle is del theta, you tell me what will be this angle. डेल थीटा, ये भी डेल थीटा ही होगा। दिस विल बी डेल थीटा। व्हाट विल बी दिस एंगल? डेल थीटा, ये भी डेल थीटा होगा। Okay, and now we are ready to take care of the mathematics for this problem. So let me take this figure to another application and then we will start deriving on this screen. Isko apan whiteboard pe le lete hain. Okay. Now see, I am interested in finding acceleration. Sorry, I will take a new pen. Acceleration in the radial direction. पहले तो इसको थियोरेटिकली डिफाइन करते हैं। दिस विल बी डिफाइंड एज लिमिटिंग वैल्यू ऑफ टाइम टेंडिंग टू जीरो ऑफ चेंज इन वेलोसिटी इन रेडियल डायरेक्शन डिवाइडेड बाय स्मॉल टाइम डेल्टी। क्या ये डेफिनेशन सही है? क्या मैं रेडियल डायरेक्शन की एक्सेलरेशन को डिफाइन करना चाहता हूं तो मैं ये कहूंगा कि रेडियल डायरेक्शन में चेंज इन वेलोसिटी कितनी हुई ये बता दो और उसको डेल्टी से डिवाइड कर दो और उसको लिमिट डेल्टी टेंड्स टू जीरो कर दो। दिस विल बी द इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन इन द रेडियल डायरेक्शन। करेक्ट और नॉट, यू टेल मी। यस सर, करेक्ट सर। राइट, so I will extend the definition now. Limit delta t tends to zero, change in velocity in r direction can be written as final velocity in r direction minus initial velocity in r direction, again divided by delta t. Yes, no problem. Change in velocity मतलब r direction को देख के चलना है और r direction में कितना final velocity बनता है उसमें से initial velocity को minus कर देना है r direction और divided by delta t करके फिर limit लगा देना है, ठीक है। अब अपन figure पे चलते हैं। Now initial velocity in r direction figure में देख के बताओ आप। This is the initial position. This is the final position. R direction में initial velocity कितनी है? देख के बताओ।
r डायरेक्शन ले रहा के आर डेल थीटा ओवर डेल टी भाई, इनिशियल वेलोसिटी चाहिए तो इनिशियल पोजीशन पे जाओ और r दिशा में देखो कि कौन सा कंपोनेंट बैठा हुआ है, vr बैठा हुआ है, ठीक है। सो व्हाट वी से इज दैट द इनिशियल वेलोसिटी इन द r डायरेक्शन इज vr, ये मिल गया अपने को। नाउ वी वांट टू फाइंड आउट व्हाट इज द फाइनल वेलोसिटी इन r डायरेक्शन, ठीक है। वापस से इसमें जाओ, नाउ कम टू द फाइनल पोजीशन दैट इज हियर, अब यहां पर आ जाओ आप, ठीक है। अब इसमें r डायरेक्शन में जाकर के देखना है कि वेलोसिटी r प्लस कितना आ रहा है, थीटा cos डेल थीटा, और थोड़ा सा सोच के देखो। आपने जो बोला है वो 50% करेक्ट है लेकिन पूरी चीज आप कैप्चर नहीं कर पाए। क्या r डायरेक्शन में सिर्फ vr प्लस डेल vr cos डेल थीटा आएगा क्या, क्या इस वाले कंपोनेंट का कुछ नहीं आएगा, क्या आएगा बताओ, कितना आएगा? vt प्लस डेल vt cos डेल थीटा, नो cos आएगा कि साइन आएगा, साइन r डायरेक्शन साइन आएगा सर, साइन डेल थीटा आएगा। नाउ वंस अगेन लेट मी टेक यू टू दिस फिगर, इस फिगर में ला करके ही आपको मैं अच्छी तरह से ये समझा पाऊंगा। अब ये देखो, वी आर प्लस डेल वी आर जो है ये आर डायरेक्शन से डेल थीटा एंगल बना रहा है तो इसका भी कंपोनेंट आएगा, वी टी प्लस डेल वी टी भी आपके आर डायरेक्शन में एक कंपोनेंट डालेगा, वो कितना होगा? अगर आप इस एंगल को डेल थीटा बोल रहे हैं तो इसका आर डायरेक्शन में साइन बनेगा। So I am just writing the component at the final, yani ki final velocity in r direction ko main kaise express kar raha hu, main likh raha hu ki I will write it as vr plus del vr cos del theta minus vt plus del vt sin del theta, ye sahi hai kya, mere ko dekh ke bata do ye expression, ठीक है। सो दिस एक्सप्रेशन इज द फाइनल वेलोसिटी इन आर डायरेक्शन। अब इसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूं अपने फाइनल इक्वेशन के अंदर। सो दिस एक्सप्रेशन इज वी आर प्लस डेल वी आर कॉस डेल थीटा माइनस vt plus del vt sin del theta, and now I will update the definition of ar. final v in r ko ye expression likh deta hu, ये पूरा मेरा फाइनल वेलोसिटी बना, माइनस इनिशियल वेलोसिटी इन वी आर इज सिंपली वी आर, ब्रैकेट क्लोज, होल थिंग डिवाइडेड बाय डेल्टी, ठीक है। अब आगे चलते हैं, नाउ अगेन सिंप्लीफाइंग दिस एक्सप्रेशन बाय टेकिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ स्मॉल एंगल थीटा, देन डेल थीटा टेंड्स टू जीरो, what will cos del theta become? One. बताओ, one. What will sin del theta become? Zero. Del theta. No. Del theta. ठीक है, अब इस चीज को इंप्लीमेंट कर दो आप अपने ऊपर वाले इक्वेशन पे। सो रेडियल एक्सेलरेशन नाउ बिकम्स लिमिट डेल्टा टी टेंड्स टू जीरो वी आर प्लस डेल वी आर कॉस डेल थीटा को वन कर दिया, ठीक है, तो गायब हो गया वो, माइनस वी टी प्लस डेल वी टी साइन डेल थीटा की जगह पे मैं अब सिर्फ डेल थीटा लिख दूंगा, माइनस वी आर अपॉन
on del t. Now my expression has become this much. अब इसको expand कर देते हैं. अब चीजें आपके हाथ में आ गई है. Now I don't even have to explain it to you. तो अब मैं इसको जल्दी से सॉल्व कर देता हूँ. लिमिट डेल्टा टी टेंस टू जीरो वी आर प्लस डेल वी आर माइनस वी टी डेल थीटा माइनस डेल वी टी डेल थीटा माइनस वी आर अपॉन डेल टी. प्लस वी आर और माइनस वी आर को कैंसिल कर दिया. इस वाली टर्म को देख रहा हूं. डेल वी टी इज अ स्मॉल क्वांटिटी मल्टीप्लाइड बाय डेल थीटा अगेन अ स्मॉल क्वांटिटी. द प्रोडक्ट ऑफ टू स्मॉल क्वांटिटीज कैन बी इग्नोर्ड. सो आई एम एलिमिनेटिंग दिस ऑल्सो. अब मेरे पास कुल मिलाकर के बच गया. रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन बिकम्स लिमिट डेल्टा टी टेंस टू जीरो डेल वी आर माइनस वी टी डेल थीटा अपॉन डेल टी. अगेन लिमिट डेल्टा टी टेंस टू जीरो डेल वी आर अपॉन डेल टी माइनस लिमिट डेल टी टेंस टू जीरो वी टी डेल थीटा अपॉन डेल टी. अब मैं इसमें ज्यादा बात ही नहीं कर रहा क्योंकि ये सब चीजें अब आगे मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं. आई सी दिस एक्सप्रेशन एंड आई सिंपली राइट दिस होल बॉक्स एज डी वी आर अपॉन डी टी माइनस वी टी के ऊपर कोई डेल नहीं लग रहा है तो लिमिट को वी टी का कोई एक्सप्रेशन कोई फर्क नहीं पड़ेगा. तो लिमिट लगेगी सीधे डेल थीटा बाय डेल टी पे. So this term becomes, this whole term will become, Vt is unaffected, del theta by del t pe limit del t tends to 0 lagaya, so this becomes d theta by dt. Or in an even simplified form, the radial component of acceleration becomes d vr by dt minus omega Vt. This is the formula that now you can remember. यहां जो अपन ने अभी चीजें की है ये सारी चीजें क्लियर हो गई क्या आपको? किसी भी स्टेप में कोई डाउट है तो आप अभी पूछ लो. क्लियर है? सर एक डाउट है सर छोटा सा. सर वो साइन डेल थीटा जीरो क्यों नहीं हुआ सर? साइन डेल थीटा को अपन जीरो इसलिए नहीं रखते. यस सर. क्योंकि आप जैसे जैसे आप अभी एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट भी करके देख सकते हो. आप अपने कैलकुलेटर में साइन 0.0001 टाइप करके देखो कितना है. साइन 0.0001 को टाइप करके देखो. यस सर 1.745 कितना आ रहा है? कितना है? 1.7453 इनटू 10 की पावर माइनस 6 माइनस सिक्स. माइनस सिक्स आ रहा है? यस सर. नहीं नहीं रेडियंस में लेके देखो. ये डिग्री में रखा हुआ है ना आपका कैलकुलेटर? तो यस सर डिग्री में. सॉरी सर रेडियन में लो. पहले उसका मोड चेंज करो रेडियन बनाओ. सॉरी सर आई डोंट नो हाउ टू चेंज इन रेडियंस. अच्छा चलो एक काम करते हैं मैं खुद ही अपना कैलकुलेटर का ऐप खोलता हूँ. सी आपको यहाँ पर ये डिग्री दिख रहा है ऊपर डीईजी लिखा हुआ? यस सर.
इसको अभी मैंने चेंज कर दिया है, नाउ दिस इज इन रेडियंस. ठीक है, साइन ऑफ 0.001 ब्रैकेट क्लोज इक्वल टू कितना आ रहा है 9.9999 × 10⁻⁴. ठीक है, अब देखो वापस से इस पे आते हैं अपन. साइन ऑफ पॉइंट मैंने तीन नहीं लगाए थे, शायद दो ही जीरो लगाए थे. साइन ऑफ 0.001 कितना आया मेरा 9.9999 समथिंग इनटू 10⁻⁴. ठीक है, अब इसको कंपेयर करते हैं. साइन ऑफ 0.001 केम आउट टू बी 0. अभी चार जीरो पीछे ले जाऊंगा मैं, 1, 2, 3, 9, 9, 9, 9, 9. ठीक है, अब मेरे को एक बात बताओ, 0 की वैल्यू से 0.001 कितना दूर है? यस सर, दूर तो है सर. यस, अब मेरे को ये कंपैरिजन करके दिखाओ कि 0.001 जीरो से कितना दूर है और 0.001 0.00999 से कितना दूर है. दूरी कंपेयर करनी है अपने को, क्योंकि आपका क्वेश्चन यही था कि साइन ऑफ डेल थीटा को अपन जीरो क्यों नहीं लेते व्हेन डेल थीटा टेंड्स टू जीरो. तो अगर डेल थीटा अगर छोटी क्वांटिटी होती है तो साइन डेल थीटा को मैं जीरो क्यों नहीं ले सकता, मैं साइन डेल थीटा को डेल थीटा क्यों लेता हूं? इसका आंसर है ये, अभी आपके सामने जो है ये आपका थीटा था या डेल थीटा था. ठीक है सर. यस सर. और डेल थीटा की वैल्यू का जो साइन है वो ये है, ये साइन डेल थीटा है. ठीक है, अब आप ये कह रहे हो कि डेल थीटा जीरो से कितना दूर है और डेल थीटा साइन डेल थीटा से कितना दूर है. तो अगर आप इन दोनों का डिफरेंस लेकर के कंपेयर करोगे तो साइन डेल थीटा जो है वो डेल थीटा से 0.00001 इतनी दूरी पर है और साइन थीटा जीरो से कितना दूर है 0.0001. अब ये बताओ कि ये संख्या बड़ी है कि ये संख्या बड़ी है, नीचे वाली? नीचे वाली बड़ी है सर. नीचे वाली बड़ी है, यानी कि जीरो से ये ज्यादा दूर है और साइन थीटा से कम दूर है. तो अब ये बताओ कि आपकी साइन थीटा, सॉरी वेन डेल्टा थीटा टेंड्स टू जीरो, तो ये किसके पास जा रहा है साइन डेल थीटा? साइन डेल थीटा डेल थीटा के पास जा रहा है कि जीरो के पास जा रहा है? डेल थीटा के पास. डेल थीटा के पास जा रहा है. तो ये आपने अभी मैथमेटिकली टेस्ट करके देख लिया कि आप जब डेल थीटा को बहुत छोटा कर देते हो तो साइन थीटा जो है वो जीरो के नजदीक जाता तो है, बिल्कुल जा रहा है जीरो के नजदीक, लेकिन उससे भी पहले वो डेल थीटा के ज्यादा नजदीक है. तो जीरो पहुंचने से पहले वो डेल थीटा पहुंच जाएगा, तो इसीलिए अपन उसको जीरो नहीं लिखते. व्हेनेवर थीटा इज स्मॉल, साइन डेल थीटा इज टेकन इक्वल टू डेल थीटा, नॉट जीरो. ठीक है, लेकिन कॉस थीटा के में ये चीज एप्लीकेबल नहीं है. अब ये एक्सपेरिमेंट आप खुद करके देखो कॉस के साथ में. तो कॉस डेल थीटा जब आपकी जीरो रखी जाती है तो उसको डेल थीटा तो नहीं रख सकते आप, तो उस केस में उसको वन ही रखना पड़ेगा आपको. ठीक है, ओके सर. यस सर. ठीक है, एक छोटा सा कॉन्सेप्चुअल एक्सरसाइज हो गया अपना, व्हाई साइन डेल थीटा इज नॉट केप्ट एज जीरो, व्हाई इट इज केप्ट एज डेल थीटा इटसेल्फ. और साथ में अपन ने रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन का एक एक्सप्रेशन बना लिया और याद कर लिया.
इसको बॉक्स बनाने का मतलब है ये रटना है आपको, क्योंकि अब आगे जो न्यूमेरिकल एग्जांपल्स आएंगे, न्यूमेरिकल एग्जांपल्स के अंदर आपको ये फॉर्मूले अपने मेमोरी से लाना है और डायरेक्ट यूज करना है। आप ये सब डिराइव करने नहीं बैठ सकते, आप ये देखो इसमें कितना टाइम लगता है डिराइव करने में। आप लोग फास्ट कैलकुलेशन भी करोगे तो ये पूरा कॉन्सेप्ट बना करके ये सारी चीजें, अब इसमें एक थीटा आपने गलत बना दिया, देखो ये गलती भी हो सकती है आपसे, क्या करोगे, ये डेल थीटा यहाँ बनाने की बजाय यहाँ बना दिया, हो गई गलती, पूरी की पूरी इक्वेशन की ऐसी की तैसी हो जाएगी। तो अपन को ये चीजें ध्यान रखनी है कि कौन कौन से फॉर्मूले बन रहे हैं आपके, जब जब फॉर्मूले बनते जा रहे हैं उसको एक अलग से पेपर पे लिख करके याद कर लेना है, यू हैव टू रिमेम्बर ऑल द फॉर्मूले, ठीक है, क्योंकि न्यूमेरिकल एग्जाम्पल्स जब सॉल्व करोगे या न्यूमेरिकल प्रॉब्लम जब सॉल्व करोगे तो आपके पास टाइम नहीं है डिराइव करके देखने का, खासकर ऐसे लंबे लंबे डेरिवेशन में। और ये डेरिवेशन भी याद रखना है क्योंकि ये डेरिवेशन भी आपसे पूछा जा सकता है और पूछा जाता भी है, ठीक है। ओके, नाउ नेक्स्ट, अपन ने रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन को डिराइव कर लिया है। अब जैसा अपन ने पहले किया, अब बिल्कुल उसी तरीके से, अब मैं थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दूंगा क्योंकि अब अपन को प्रोसीजर समझ में आ गया है क्या करने का, ठीक है। सो गोइंग बैक, नाउ आई एम टारगेटिंग टेंजेंशियल कंपोनेंट, सॉरी ट्रांसवर्स कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन। तो बाय डेफिनेशन मैं इसको कहूंगा दिस इज लिमिट डेल्टा टी टेंड्स टू जीरो, चेंज इन वेलोसिटी इन ट्रांसवर्स डायरेक्शन डिवाइडेड बाय डेल्टा टी। अब अपन थोड़ा सा स्पीड बढ़ा के चल रहे हैं, ठीक है। कहीं पे भी आपको अगर कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आए तो आप मेरे को बीच में टोक जरूर देना। अगर आपने मेरे को बीच में नहीं रोका तो मैं ये समझ लूंगा कि जो भी सुन रहे हैं आपको सब चीज क्लियर होती जा रही है, ठीक है। जैसा अपन ने रेडियल के लिए किया, आप ट्रांसवर्स डायरेक्शन में कर रहे हैं। एक्सेलरेशन का मतलब होता है चेंज इन वेलोसिटी डिवाइडेड बाय टाइम, व्हेन टाइम इज लिमिटिंग टू जीरो। अब चूंकि ट्रांसवर्स डायरेक्शन की बात कर रहे हैं तो चेंज इन वेलोसिटी इन ट्रांसवर्स डायरेक्शन ले लिया अपन ने। आगे चले, ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन इज लिमिट डेल्टा टी टेंड्स टू जीरो, फाइनल वेलोसिटी इन टी डायरेक्शन माइनस इनिशियल वेलोसिटी इन टी डायरेक्शन डिवाइडेड बाय डेल्टा टी। भाई चेंज इन वेलोसिटी यही है, टी डायरेक्शन में फाइनल कितना है माइनस टी डायरेक्शन में इनिशियल कितना है। आगे चले, लेट अस गो टू द फिगर, एंड नाउ द ट्रांसवर्स डायरेक्शन इज द वर्टिकल डायरेक्शन, ठीक है। तो इनिशियल पॉइंट पे आ जाओ और इनिशियल पॉइंट पे आकर के देखो कि ट्रांसवर्स डायरेक्शन में कितनी वेलोसिटी का कंपोनेंट बैठा हुआ है, देख के बता दो मुझे व्हाट इज द इनिशियल वेलोसिटी इन ट्रांसवर्स डायरेक्शन। बीटी, बीटी हो गया सीधे सीधे। तो ये जो एक्सप्रेशन है दिस इज सिंपली बीटी। अब फाइनल वेलोसिटी इन ट्रांसवर्स डायरेक्शन देख के बताओ, ये फिगर ये रहा फाइनल पोजीशन, ये है फाइनल वेलोसिटी इन ट्रांसवर्स डायरेक्शन कितना है। बताओ बताओ, ट्रांसवर्स डायरेक्शन इस वर्टिकल डायरेक्शन में कितना आ रहा है टोटल वेलोसिटी का कंपोनेंट। vt प्लस डेल vt cos डेल थीटा प्लस vr प्लस डेल vr sin डेल थीटा। एब्सोल्युटली करेक्ट। इस फिगर पे वापस आ गया, मेरे को ट्रांसवर्स डायरेक्शन में दोनों वेलोसिटीज का कंपोनेंट चाहिए, एक तो vr प्लस डेल vr है और एक vt प्लस डेल vt है। तो ट्रांसवर्स डायरेक्शन में एंगल मेरे को दिख रहे हैं कौन कौन से कहां कहां पे बैठे हैं, तो मैं सीधे सीधे यहां पे लिखूंगा फाइनल वेलोसिटी इन टी डायरेक्शन
is equal to vr plus del vr. अब चूंकि थीटा यहां पर है तो इसका टी डायरेक्शन में साइन डेल थीटा आएगा, प्लस देखो दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, कोई उल्टा नहीं हो रहा, तो प्लस साइन लगेगा. वी टी प्लस डेल वी टी, और थीटा चूंकि टी डायरेक्शन के साथ ही लग रहा है तो यहां पर कॉस डेल थीटा आ जाएगा. एंड दिस इज द एक्सप्रेशन फॉर फाइनल वेलोसिटी इन ट्रांसवर्स डायरेक्शन. ठीक है, ये चीज क्लियर हो गई क्या आपको? एक स्टूडेंट ने तो करेक्ट बोला था, बट आर द अदर पीपल फॉलोइंग और नॉट? ठीक है, तो अब अपन इस एक्सप्रेशन को यहां पर ले लेते हैं, नीचे चले. ओके, सो फाइनल वेलोसिटी इन ट्रांसवर्स डायरेक्शन इज गिवन बाय वी आर प्लस डेल वी आर साइन डेल थीटा प्लस वी टी प्लस डेल वी टी कॉस डेल थीटा. ठीक है, एक बार चेक कर लें, यही है ना, वी टी प्लस डेल वी टी का कॉस डेल थीटा बनेगा, वी आर प्लस डेल वी आर का साइन डेल थीटा बनेगा. ठीक है, एंड नाउ वी विल अपडेट आवर एक्सप्रेशन ऑफ ट्रांसवर्स एक्सीलरेशन. अब ये जो वैल्यूज अपन ने निकाली है, मैं सीधे सीधे सब्स्टिट्यूट कर रहा हूं बस. ठीक है, वी आर प्लस डेल वी आर साइन डेल थीटा प्लस बी टी प्लस डेल वी टी cos del theta माइनस इनिशियल वेलोसिटी जो कि वी टी खुद है, होल डिवाइडेड बाय डेल टी. आगे चलते हैं, इसको अब सिंप्लीफाई करेंगे. अगेन व्हेन डेल थीटा टेंस टू जीरो cos del theta becomes equal to one and sine del theta becomes equal to del theta, not zero. So AT is limit delta T tends to zero. VR चाहे नहीं लिखो, एक ही बात है. माइनस बी टी, डिवाइडेड बाय डेल टी. ठीक है, आगे चलें और सिंप्लीफाई कर लेते हैं. ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन इज लिमिट डेल टी टेंड्स टू जीरो vr del theta plus del vr into del theta plus vt plus del vt minus vt whole divided by del t. minus vt और plus vt cancel हो गए. del vr और del theta is a product of two very small quantities, so I will ignore it. And after making these simplifications, I get limit del t tends to 0, vr into del theta plus del vt whole divided by del t. अब इसको further simplify करूंगा. v
dr into limit del t tends to 0 del theta upon del t. ये देखो अब ये दो टर्म अलग कर ली, एक टर्म ये हो गई और एक टर्म ये हो गई, ठीक है, प्लस लिमिट डेल टी टेंस टू जीरो डेल वी टी अपॉन डेल टी. नाउ दिस इज योर ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन. अब लिमिट का कॉन्सेप्ट दोनों जगह पे अप्लाई करूंगा एंड आई विल सिंपली राइट वी आर इंटू डी थीटा अपॉन डी टी प्लस डी वी टी अपॉन डी टी. थोड़ा और करूंगा डी वी टी अपॉन डी टी को मैं ओमेगा लिख सकता हूं. So this will be omega into vr. This is your standard expression which you can learn. ठीक है, अब देखो ये पहले तो मेरे को ये बताओ is everything clear. अभी तक अपन ने जितना derive किया या आप इसमें कोई भी confusion तो नहीं है आपको? Is everything okay? ठीक है, अब अपन इन दोनों इक्वेशंस को साथ रख करके देखते हैं कि इसको याद कैसे करना है. ठीक है, आपके जो स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक्स हैं वो टेक्स्ट बुक्स आपको इस तरीके की फॉर्मूले देते हैं. ये देखो पहला एक्सेलरेशन आपका ए आर जो है ये इस तरीके से लिखा हुआ है या फिर इस तरीके से लिखा हुआ है. इसको देख करके आपको याद करने की इच्छा नहीं होती है. ठीक है, द इंपॉर्टेंट थिंग इज एज सून एज यू लुक एट दिस एक्सप्रेशन आपको एक फीलिंग आती है कि यार ये कौन पर आपको अभी वो प्रोडक्ट रूल और लगाना पड़ेगा डिफरेंशिएशन का, तब जाकर के ये चीज पूरी सॉल्व होगी. ठीक है, तो अब मैं आपको एक आसान तरीका बताता हूं जो कि किसी किताब में नहीं मिलेगा और एक ऐसा तरीका है जिससे कि कोई चांस ही नहीं है कि आप इसको भूल जाओ इन दोनों एक्सप्रेशंस को. ठीक है, नाउ कम बैक टू दिस वन एंड लेट अस सिंप्लीफाई द इक्वेशन. सबसे पहले मेरे को बताओ, अभी बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करा रहा हूं, ठीक है, ये याद करने की ट्रिक बता रहा हूं आपको एंड आई एम स्टार्टिंग फ्रॉम द बेसिक. अगर मैं कहूं कि वेलोसिटी वी है तो एक्सेलरेशन क्या होगा? क्या ये डीवी बाई डी टी नहीं होगा? सीधी सी बात है ना, ये तो मानते हो? Yes, sir. अब अगर मैं कहूं कि मेरी वेलोसिटी वी नहीं है वी आर है, अब मैं जब इसमें वी आर लिख रहा हूं तो मैंने ऐसा कोई कमिटमेंट नहीं किया कि कर्व के अंदर चल रही है क्या चल रही है, कोई बात ही नहीं बताई. बस एकदम से रस्ते में दो जने मिले और एक जने ने दूसरे जने को कहा कि यार वेलोसिटी अगर वी आर है तो एक्सेलरेशन को कैसे लिखोगे, आप बताओ. मैं आपको रास्ते में मिला और आपको कोई कहानी नहीं बताई कि कर्व में गाड़ी चल रही है, कुछ नहीं, बस सिर्फ आपको कहा इफ वेलोसिटी इज डी वी आर अपॉन फिक्स आर हाउ विल यू राइट. सीधे सीधे आप यही बोलोगे कि अगर आप वी को वी आर कह रहे हो तो एक्सेलरेशन इन रेडियल कंपोनेंट जो होगा वो सीधे सीधे डी वी आर बाई डी टी होगा. अब उसी तरीके से अगर मैं कहूं कि भाई मेरा वी टी है वेलोसिटी तो ए टी क्या होगा, तो आप कहोगे कि डी वी टी अपॉन डी टी. सीधी सी बात है. ठीक है, अब देखो मैं इसमें एक छोटा सा क्या ट्रिक लगा रहा हूं, जहां पर रेडियल एक्सेलरेशन है उसमें से मैं माइनस करके ओमेगा और इसका जो दूसरा भाई है बी टी उसको बिठा रहा हूं यहां पर, और जहां पर ट्रांसवर्स है उसमें प्लस लगा करके ओमेगा और इसका दूसरा भाई जो वी आर है उसको बिठा रहा हूं यहां पर. बस अब देखो आप कितना आसान है इसको याद रखना. तो अब अगर आपसे कोई कहे ए आर का फॉर्मूला बताओ कर्व्ड
पाथ पे चलने वाले ऑब्जेक्ट के लिए, यानी कि व्हाट इज द रेडियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन फॉर अ पार्टिकल मूविंग इन अ कर्व्ड सरफेस। तो सबसे पहले तो आप क्या करो, ए आर है तो डी वी आर अपॉन डी टी तो होगा ही होगा, पहली बात, ठीक है। फिर इसमें से माइनस कर दो ओमेगा, और रेडियल कंपोनेंट का उल्टा क्या होता है, ट्रांसवर्स कंपोनेंट, तो वेलोसिटी ऑफ ट्रांसवर्स को ओमेगा से मल्टीप्लाई करके माइनस किया, ये इक्वेशन डेवलप हो गई। अब उसी तरीके से आपसे किसी ने पूछा व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर ट्रांसवर्स कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन, आपने बोला कि भाई पहली बात तो ये डी वी टी बाई डी टी तो होगा ही होगा, अब इसमें एक ऐड कर दो ओमेगा से मल्टीप्लाई किया, ट्रांसवर्स का उल्टा क्या होता है, रेडियल होता है, सो पुट बी आर। क्या ये आपको याद रखने में आसानी हुई कि नहीं हुई इससे, ये बताओ। या समझ में ही नहीं आया? आ गया सर, समझ आया। ये जो मैंने अभी आपको बताया है, ये मैंने एक शॉर्ट ट्रिक बताई है, ठीक है। दिस इज नॉट सम टेक्निकल एक्सप्लेनेशन, दिस इज अ क्रूड थंब रूल विच विल हेल्प यू टू रिमेम्बर कि भाई एआर को रटना कैसे है, ठीक है। ये पूरा डिराइव करके निकाला है आपने, डीवीआर अपॉन डीटी माइनस ओमेगा वीटी, ये देखो ट्रांसवर्स कंपोनेंट में प्लस ओमेगा वी आर डीबीटी बाई डीटी आता है, और रेडियल कंपोनेंट में डीवीआर अपॉन डीटी माइनस ओमेगा वीटी आता है। इसको कैसे याद रखना है, ये मैंने आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताई है। इज दिस क्लियर और नॉट? बताओ। यस सर, क्लियर सर। क्लियर है, चलो ठीक है। अब अपन ये देखते हैं, सपोज अ क्वेश्चन कम्स इन आरटीयू एंड इट आस्क्स यू टू प्रूव दैट द टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन कैन बी गिवन बाय दिस एक्सप्रेशन, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, ठीक है। तो अब आपको क्या करने को बोल दिया, ये प्रूव करने को बोल दिया, तो इसमें आपको क्या करना है, आपको कौन सा याद है फॉर्मूला, ए थीटा या ए टी का? देखो ये थीटा जो है ये टी को रिप्लेस कर रही है और कुछ भी नहीं है, इस नोट्स में टी की जगह थीटा है और बाकी सारी चीजें सेम है। ए थीटा का एक्सप्रेशन आपको क्या याद है, डी वी थीटा अपॉन डी टी पहला, प्लस ओमेगा, थीटा का ऑपोजिट क्या है, आर है तो बी आर, ये फॉर्मूला याद है आपको, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको प्रूफ करना है ये फॉर्मूला, तो सबसे पहले तो आप डी वी थीटा बाई डी टी को ओपन करो। व्हाट इज वी थीटा, वी ट्रांसवर्स का फॉर्मूला आपको याद है क्या, इज इक्वल टू आर ओमेगा, ये कल अपन ने डिराइव किया था और ये याद करने को कहा गया था आपको, ठीक है। तो आपकी ए थीटा कितनी हो गई, डी बाय डी टी ऑफ आर ओमेगा, प्लस ओमेगा इंटू वी आर का क्या फॉर्मूला था जो आपने कल डिराइव किया था, डी आर अपॉन डी टी, तो ये ओमेगा इंटू वी आर हो जाएगा, ओमेगा इंटू डी आर अपॉन डी टी। अब आपको क्या करना है, आपको R इंटू ओमेगा का डेरिवेटिव निकालना है टाइम के रेस्पेक्ट में। नाउ यू हैव टू अप्लाई प्रोडक्ट रूल, सो दिस विल बिकम R, प्रोडक्ट रूल आता है ना आपको डिफरेंशिएशन का, यस सर। प्रोडक्ट रूल क्या कहता है कि d बाय डेरिवेटिव ऑफ u इंटू v क्या होगा, u इंटू डी वी प्लस v इंटू डी यू। तो ये वाला कॉन्सेप्ट आपको इधर लगाना पड़ेगा कि R और W दोनों टाइम के फंक्शंस हैं,
तो इसको आप डी बाई डी टी करोगे तो पहले तो होगा आर इंटू डी डब्ल्यू बाई डी टी प्लस डब्ल्यू इंटू प्लस ये वाली क्वांटिटी। अब इसके बाद एक चीज और करो, ओमेगा जो है ये आपको पता है कि दिस इज एक्चुअली डी थीटा बाय डी टी। अब इस पूरे एक्सप्रेशन में जहां पर भी ओमेगा आ रहा है उसको रिप्लेस कर दो डी थीटा बाय डी टी से। तो ओमेगा को डी थीटा बाय डी टी किया तो यहां पे डी टू थीटा अपॉन डी टी स्क्वायर आ जाएगा, यहां पर डी थीटा बाय डी टी आ जाएगा, यहां पर डी थीटा बाय डी टी आ जाएगा। ये सारी चीजें मिलकर के आपका जो एक्सप्रेशन याद किया हुआ है एक्सपैंड हो जाएगा। अब आप जो टू प्रूव है, क्या क्वेश्चन था कि इस एक्सप्रेशन को प्रूव करो, तो आप क्या करो ए ट्रांसवर्स का ये जो एक्सप्रेशन है इसको एक्सपैंड करो, 1/r तो वही रहेगा। अब d बाई डी टी ऑफ आर स्क्वायर इंटू डी थीटा बाई डी टी, ठीक है। तो अब इन दोनों को एक्सपेंड करो, ये वापस से प्रोडक्ट रूल लगेगा, इसको u मानो इसको v मानो, इसको एक्सपेंड करके आप इसका एक्सप्रेशन और अभी यहां पर जो अपन ने एक्सप्रेशन बनाया था इन दोनों को कंपेयर करके दिखा दो कि दे आर इक्वल टू इच अदर एंड दैट विल बी द एंड ऑफ स्टोरी। अगर आप चाहो तो ये एक्सप्रेशन भी याद रख सकते हो, लेकिन मैं आपको प्रिफरेबली ये कहूंगा कि आप ये एक्सप्रेशन याद रखें। देखो ये अपन ने जो अभी डिराइव किया ना वो यही एक्सप्रेशन है, ए थीटा इज पहले तो ये डी वी थीटा बाई डी टी होगा ही होगा प्लस ओमेगा इंटू वी आर, ये याद रखना आसान है। और अगर रेडियल कंपोनेंट की बात करें तो ये वाला एक्सप्रेशन याद रखना आसान है, पर ये नहीं, ये एक्सप्रेशन ये देखो कि ए रेडियल क्या होगा, पहले तो ये डी वी आर बाई डी टी होगा ही होगा फिर माइनस ओमेगा इंटू वी थीटा। तो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स में अगर आप ये फॉर्मूला याद रख के जाओगे तो मेरा खुद का एक्सपीरियंस ये कहता है कि आपको ज्यादा टाइम लगेगा सॉल्व करने में, लेकिन अगर आप ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला याद करके जाओगे तो आपका काम ज्यादा आसान हो जाएगा। ये अपन अब नेक्स्ट क्लास में मंडे को जब अपन इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे तब आपको ये चीज और क्लियर हो जाएगी कि ये फॉर्मूला याद रखना बेहतर क्यों है बजाय इसके जो टेक्स्ट बुक्स आपको देती है। और मैं आपको बता रहा हूँ सारी टेक्स्ट बुक्स इसी को रट रटा करके यही सारी चीजें बताती है आपको कि इसको याद रखो, ये एक्सप्रेशन डिराइव करो, ये एक्सप्रेशन डिराइव करो, बट इट इज बेटर टू रिमेंबर दिस फॉर्मूला रादर देन दिस फॉर्मूला। एंड फाइनली ये चीज तो ऑब्वियसली इंप्लाइड है कि अगर आपकी रेडियल एक्सेलरेशन और ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन निकल गई तो नेट एक्सेलरेशन और नेट इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन एट एनी पॉइंट विल बी द रिजल्टेंट ऑफ दीज टू कंपोनेंट्स, जैसे वेलोसिटी के केस में किया था। और एक स्पेशल केस है, इस केस को आप लोग खुद रीड करें और इसको समझने की कोशिश करें, ठीक है। ये वाला पार्ट मैं आपको खुद के लिए छोड़ रहा हूं, आपके पास में रेडियल एक्सेलरेशन और ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन के फॉर्मूले हैं, उसमें आर को कांस्टेंट ट्रीट करते हुए क्या ए आर आपकी ये बनती है और ए थीटा ये बनती है, ये आप खुद ही चेक करो, ठीक है। विद दिस वी विल क्लोज द डिस्कशन फॉर टुडे एंड ऑन मंडे वी विल डिस्कस दिस प्रॉब्लम्स। चलो ठीक है, आई विल टेक द अटेंडेंस। पचास स्टूडेंट है, क्या हो फोर्टी एट सर, फर्स्ट मिनट में दो ही यूनिट्स आएंगी क्या? अभी फर्स्ट मिड टर्म का सिलेबस की मीटिंग आज है
और जैसे ही आज हमारा सिलेबस फाइनलाइज हो जाएगा, क्योंकि तीनों सेक्शन का कोऑर्डिनेट करना है ना, और जैसे ही फाइनलाइज हो जाएगा मैं आपके क्लासरूम ऐप पे आपका कहां तक सिलेबस आ रहा है ये आपको पोस्ट करके बता दूंगा, ठीक है? आई विल टेल यू टुडे इटसेल्फ. ओके सर. ठीक है.